इलाहाबाद के सूर्या की बड़ी सड़क के किनारे का एक नीला मकान बालकनी में जूही से लतर को गालों से छूती हुई खड़ी होती होती हो तो धूप आंखों से टकराने लगती है लतर की सीतल गंध हमारे नीले कमरे में धीरे धीरे नाचती है उस नीले कमरे में जहाँ रूठी हुई यज्ञ प्रिया को उसका प्रियतम मनाता है यज्ञप्रिया घंटों उस बालकनी में बालकनी में खड़ी होकर उन जाने जाने आने वालों को देखती जिनमें एक उसका अपना प्यार भी होगा बालकनी में मकान के ठीक सामने दिखता है उस बड़े आंगन वाला लिपा पुता लेकिन सुना और उदास घर खपरेल वाले उस उदास घर की दीवारों के बीच एक उदास औरत रहती है विधवा औरत रमन की विधवा भाभी अक्सर देखा है कि रमन इस बालक ने की तरह एक टक देखता है शायद उस वक्त भी देखता है जब मैं शोभन के साथ घूमने जाती हूँ पिता और बड़े भाई की अकस्मात मृत्यु के बाद घर का शायद यह एकमात्र सहारा था बचपन में शोभन के साथ खेला था और कुछ दिन दिनों पढ़ा भी या पढ़ा भी था लेकिन हाई स्कूल के बाद की पढ़ाई छोड़कर उसे नौकरी करनी पड़ गई आकांक्षाओं की रात राग की डेरी सी विधवा युवती भाभी और परिस्थितियों से विभिन्न रमन का वह उदासगर पास पड़ोस की जिज्ञासा का केंद्र रहा है जाने कितनी कल्पनाएं और कहानियां उन दोनों के साथ जुड़ी हुई जुड़ गई थी लेकिन रमन के सामने भी उपाय दूसरा नहीं था विधवा भाभी एक ऐसा सत्य थी कि जिसे वह अपने कंधे से उतार नहीं सकता था भाभी के जीवन में जीवन से बंधे अपने भविष्य के साथ ही साथ रमन शायद यह भी यह भी देखता था कि उसके सामने नीले घर में जो जीवन है जो रस है वह उसे झुंझुड़ता है उठाओ की मार से वह तिर मिला उठा अंदर ही अंदर एक विकृत विद्रोह से भर उठा कभी कभी वह देखता तो उसकी आंखों को देखकर एक अजीब सिहरन महसूस होती कभी कभी उलझन होने लगती मैं यहाँ हूँ या नहीं वह एक टक लगातार घंटों की घड़ों की मूर्ति की तरह खड़ा हुआ बालकनी की तरफ घूरता रहता उलझन से उलझन से भरकर मैं बालकनी से अलग हट जाती तो कभी कभी अजीब आवाजें सुनाई पड़ने लगती ऐसा लगता जैसे प्रेत आत्माएं कहीं लड़ रही हो रमन उसी आवाज से अपनी भाभी से लड़ता था नेक्स्ट